हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं रेक्सोरेक्स DX कप सिरप के बारे में। तो ये है रेक्सोरेक्स DX कप सिरप, जिसे मेनली खांसी को ठीक करने के लिए उपयोग में लाया जाता है। इस वीडियो में हम बात करेंगे इस सिरप का उपयोग कब कब कर सकते हैं, इसकी प्राइस क्या है, कैसे यूज़ करना है, डोज क्या है और इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट होते हैं। इन सभी के बारे में मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाली हूँ, तो वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहिएगा। रेक्सोरेक्स DX सिरप को IGMA लिमिटेड द्वारा मैन्युफैक्चर किया जा रहा है और इसकी प्राइस 128 रुपीज़ है 100 ml की। यह सिरप आपको कोई भी मेडिकल शॉप में आसानी से मिल जाएगा। यह सिरप डेक्स्ट्रोमेथोफेन हाइड्रोब्रोमाइड और क्लोरफिनेरामीन मैलेट का कॉम्बिनेशन होता है, जिसमें डेक्स्ट्रोमेथोफेन हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg होता है जो कि खांसी को दबाता है और क्लोरफिनेरामीन मैलेट 4 mg होता है जो कि एक एंटी एलर्जिक है। यह एलर्जी के लक्षणों से राहत देती है। इस सिरप का उपयोग बहुत सारी समस्याओं में किया जाता है, जैसे सूखी खांसी में इसका उपयोग कर सकते हैं। गले में खराश हो तब भी इसका उपयोग आप कर सकते हैं। यह सिरप सर्दी या किसी एलर्जी के कारण होने वाली छींक, नाक बहना और गले में जलन जैसे लक्षणों को कम करती है। मतलब इस सिरप का उपयोग मुख्य रूप से सूखी खांसी के इलाज के लिए किया जाता है, जो कि कॉमन सर्दी, फ्लू और एलर्जी से जुड़े लक्षणों से राहत प्रदान करने में हेल्प करता है। अब बात करते हैं इसके डोज के बारे में और इसका इस्तेमाल कैसे करें। इस सिरप को डॉक्टर अपने अकॉर्डिंग पेशेंट के एज, वेट और कंडीशन को देखकर डोज देते हैं। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दूं, एडल्ट व्यक्ति को 10 ml सुबह और 10 ml शाम में दी जाती है। दिन में 2 बार सुबह और शाम लेना होता है और 10 साल से कम एज वाले बच्चे को 2.5 से 5 ml तक दे सकते हैं, दिन में 2 बार सुबह और शाम। बाकी डॉक्टर अपने अकॉर्डिंग पेशेंट के एज, वेट और कंडीशन को देखकर डोज को बढ़ाते भी हैं और घटाते भी हैं। अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं, जैसे चक्कर आना, उल्टी, कब्ज, मुंह का सूखना, ब्लड विजन, सिर दर्द और बेचैनी की शिकायत हो सकती है। अगर आपको ऐसे कंडीशंस दिखाई देते हैं तो इस सिरप को लेना बंद कर दें और तुरंत डॉक्टर से मिलें। इस सिरप को यूज़ करने से पहले कुछ सावधानियां जरूर बरत लें। प्रेग्नेंट लेडी इसे यूज़ न करे विथआउट परमिशन ऑफ डॉक्टर। इस सिरप को लेने से पहले और बाद में अल्कोहल का सेवन न करें। अगर आपको इस सिरप से किसी भी प्रकार की एलर्जी है तो आप इस सिरप को ना लें। इस सिरप को यूज़ करने से पहले डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करें। तो ये थी पूरी जानकारी रेक्सोरेक्स DX कप सिरप के बारे में। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो आज के लिए बस इतना ही। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।